हमारी जमीन बल्कि कायनात की कोई भी चीज उठाकर देख लें उसकी कोई ना कोई या किसी भी सूरत में खुराक मौजूद होती है जिसको वो अपने अंदर जज्ब करती है अपने अंदर इनहेल करती है जिससे वो अपने आप को मेंटेन कर पाती है मिसाल के तौर पर हमारी कायनात भरी पड़ी है लेकिन यहाँ पे कुछ कॉमन चीजें जैसे कि हमारे यहाँ पौधे हैं पौधों को हम धूप खाद और पानी की सूरत में खुराक देते हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता तनावर दरख्त बन जाता है जिससे हम कई फवायद लेते हैं एक और मिसाल जैसे कि हमारा इंसानी जिस्म है जिसको अच्छे से मेंटेन करने के लिए हमें एक अच्छी खुराक की जरूरत होती है इससे हमारी बॉडी और सेहत दोनों बेहतर होते हैं सेम इसी तरह हमारा सर स्कल्प जिसको हम उर्दू में खोपड़ी बोलते हैं दिमाग मौजूद होता है जो कि हमारे बहुत सारे काम और बहुत सारी चीजों को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज कर रहा है इस दिमाग को इस स्कल्प को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए हमें इसकी खुराक का खास ख्याल रखना चाहिए जो कि हमें हेयर ऑयल की शक्ल में मिलता है आजकल हमारे माशरे में तेल की बहुत सारी इकसाम मौजूद हैं जैसे कि बादाम का तेल कोकोनट का तेल रेठा का तेल आमले का तेल जोजोबा का तेल और इस तरह की बहुत सारी चीजें मौजूद हैं जो कि हमारे सर में और सर में मौजूद स्कल्प को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है अगर हम इसकी अच्छे से देखभाल नहीं करते हैं तो हम नॉर्मल से अब नॉर्मल की लिस्ट में यूं आ जाएंगे जिसको आम जुबान में हम दीवाना या पागल बोलते हैं उसके बाद कोई भी आदमी अपने दिमाग को अच्छे से यूज नहीं कर पाएगा मैं हूं मरत साइंस की दुनिया में खुश आमदीद आज का हमारा टॉपिक सर में तेल लगाना है जिसमें हम इस्लामी तालीमत और साइंस के नजरिए से समझेंगे कि आखिर क्यों और कैसे इस चीज को हम एक लंबे टाइम के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है कि जिससे हमारे दिमाग और हमारे बाल को अच्छे से अच्छा बनाया जा सके आइए अब हम इस्लामी तालीम की रोशनी में सर में तेल लगाने की अहमियत को समझते हैं जैसे कि सही बुखारी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मा के दिन गसल करता है हत्तुल इमकान पाक करता है फिर अपने बालों का तेल इस्तेमाल करता है यह अपने घर की खुशबू से खुशबू लगाता है फिर जुम्मे की नमाज़ के लिए निकलता है मस्जिद में मौजूद दो आदमियों को इकट्ठा बैठने से जुदा ना करें फिर जितनी अल्लाह पाक ने उसके लिए लिख दी है नमाज पढ़े और फिर जब इमाम खुतबा दे रहा हो तो खामोश रहे इसके मौजूदा और आखिरी जुमा के दरमियान के गुना मुआव हो जाएंगे सुबह इसी को सपोर्ट करते हुए एक और में आता है कि मुझसे याहिया ने मालिक से याहिया बिन सईद से रिवायत की है कि अबारी रजील्लासूल से कहा कि मेरे कंधों तक बहुत ज्यादा बाल हैं क्या मैं कंगी करूं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ और इसकी ताज़ीम करो क्योंकि अबू अब कतदर रजील ने एक दिन में दो बार तेल लगाया इससे कहा इसकी इज्जत करो एक और हदीस पाक जिसमें अनस बिन मालिक तआला ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर पर तेल लगाने और दाढ़ी में कंगी करने का कसरत से मामूल किया और अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर पर दुपट्टा ओढ़ लिया इसलिए गोया कि आपका लिबास तेल फरोश का हमेशा साफ सुथरा रखो अगर आपको कोई भी चीज मयसर हो उसका अच्छे से इस्तेमाल करना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि वह आपके अपीरेंस से एक तरह से जाहिर हो इस तरह के इस्तेमाल से हम अपने खाले का शुक्र अदा भी कर सकते हैं अगर देखा जाए तो आज से चौदह साल पहले भी जो इंसान दुनिया में मौजूद थे उनको भी सेम उस तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था जैसे कि आज हम लेकिन वक्त के साथ साथ और आहिस्ता आहिस्ता इसमें चेंजिंग और इसमें डेवलपमेंट होती गई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे लिए एक मिसली नमूना है जिसको हम सुन समझ कर इन उसके ऊपर मजीद अमल पैदा करेंगे और अपने आप को और अपने बच्चों को मजीद इसकी तरफ रागिब करेंगे ताकि वो एक अच्छे मुसलमान एक अच्छे इंसान बनकर उभरे देखा जाए तो सहाबा कराम रजील्ला की डेली रूटीन की एक्टिविटीज़ कुछ कार मुखलिफ नहीं थी जब भी साहब कराम में से किसी को भी किसी भी तरह की कोई परेशानी होती तो वह नबी पाक सल्हुसम के साथ शेयर करते और आप उसका हल इस तरह से बताते कि उसकी पूरी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती लिहाजा देखा जाए तो सफाई सुथराई एक तरह से हमारे ईमान का हिस्सा है अगर हम इसी को सुनर समझ कर अपनी जिंदगी को लेकर चलें तो हमारी दुनिया तो बेहतर होगी होगी लेकिन इसके साथ साथ हमारी आखिरत भी संवर जाएगी आइए अब हम साइंसी नज़रिए से सर में तेल लगाना और बालों के देख की देखभाल की अहमियत को समझते हैं हेयर ऑयल के इस्तेमाल से आपके बालों और दिमाग पर कई मुसबत असर पड़ सकते हैं हेयर ऑयल के इस्तेमाल से कुछ यहाँ पर साइंसी साबित शुदा फवाद आपके साथ शेयर करते हैं स्कल्प को नमी बख्शना हेयर ऑयल हमारे स्कल्प को यानी कि खोपड़ी को दिमाग को नमी बख्श सकते हैं जिससे हम खुश्की चिकनाई और खार से बच सकते हैं देखा जाए तो आजकल हमारे सर में आम मसाइल हैं खुशकी और चिकनाई के जो कि बाद में हमारे बालों के गिरने का बायस बन सकते हैं इसलिए ये नमी जरूरत की चीज़ें उनको फ्राम करती है जिससे इस तरह की बीमारियों को रोका जा सकता है बालों के रूट्स की परवरिश करना हेयर ऑयल में मौजूद फैटी एसर्ड्स मादनियात और वाइटाम होते हैं जो कि आपके बालों की परवरिश बुनियादी तौर पर अच्छी करते हैं और मजबूत बनाते हैं बालों की नशनुमा को देना हेयर ऑयल दिमाग में मौजूद खून की गर्दिश को तेज करता है जो कि आपके बालों की नशनुमा को फरूक देता है बाकायदगी से इस्तेमाल बालों की शाफ्ट को मजबूत बनाकर बालों को टूटने से रोकने में मदद करता है नुकसान से बचना हेयर ऑयल आपके बालों को का माहौलियावामल जैसे कि आलूदगी सूरज की तपश और गर्मी के अंदाज से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद कर सकते हैं बालों की साख्त को बेहतर बनाना हेयर ऑयल आपके बालों की साख्त को बेहतर और मजबूत बना सकता है उसे हमवार नरम और चमकदार भी बना सकता है बालों को लंबा करना स्पेशली हेयर ऑयल जो कि रेठा और आंवला से बने होते हैं वो बालों के लिए नहायत मुफीद हैं और कहा जाता है कि जो दो बाल होते हैं उसके लिए भी अच्छा है और अक्सर हमारे यहाँ कैरीज बनी होती हैं घरों में ही जिसमें इन चीज को स्पेशली उगाया जाता है और बाद में बालों के इस्तेमाल में लाया जाता है जर्नल ऑफ कॉस्मेटिक साइंस की शाया होने वाली एक तहकीक में बताया गया है कि नारियल के तेल पर मबनी हेयर ऑयल को इस्तेमाल करने से दिमाग की हाइड्रेशन बेहतर होती है और खुश्की से बचा जा सकता है जर्नल ऑफ कॉस्मेटिक साइंस में शाया होने वाली एक तहकीक में बताया गया है कि जोजोबा हेयर ऑयल पर मबनी हेयर ऑयल दिमाग की खुश्की और चिकनाई को कम करने में मौसर भी है इंटरनेशनल जर्नल ऑफ चैकोलॉजी में शायद होने वाली एक तहकीक से पता चलता है कि नारियल के तेल और मिनरल ऑयल पर मबनी तेल को इस्तेमाल करने से बालों की को फरोग मिलता है और बालों के झंडे को कम करने में मदद मिलती जर्नल ऑफ कॉस्मेटिक डर्माटोलोजी में शायब होने वाली एक तहकीक से पता चलता है कि पेपरमेंट ऑयल और माइनो ऑक्सीडल ऑयल पर मबनी हेयरों को इस्तेमाल करने से एंडोजेनेटिक एलोपेशिया वाले लोगों में बालों की नौशुमा को फरूक देने में कारगर है जर्नल ऑफ कोरियन मेडिकल साइंस में शाया होने वाली एक तहकीक से पता चलता है कि जिन के अर्क के ऊपर इस्तेमाल एलोपेशिया वाले लोगों के बालों के लिए बेहतरीन कारगर साबित है बैनवामी जर्नल ऑफ कॉस्मेटिक साइंस में शाया होने वाली तहकीक से पता चलता है कि बालों के तेल के इस्तेमाल से जिनमें स्पेशली ऑर्गेन ऑयल जो जोबा जो ऑयल और वाइटाम ई शामिल है अल्ट्रा वायल्ट शो से नुकसान होने वाले खतरात को कम किया जा सकता है ये सारी चीजें जो सुन्नत और साइंसी लिहाज से आपके साथ शेयर की गई हैं इसमें किसी भी तरह का किसी भी कंपनी किसी भी प्रोडक्ट की इन्वॉल्वमेंट नहीं है और ना ही किसी भी चीज़ की पब्लिसिटी है ये जस्ट हमारे लिए और आपके लिए इंफॉर्मेशन इकट्ठी की गई है ताकि हम इसे सुने समझें और आगे फैलाएं और स्पेशली अपने बच्चों के साथ शेयर करें ताकि उनकी आने वाली जिंदगी मजीद आरामदेह हो सके इसके साथ साथ अगर आपको लगता है कि मजीद इस तरह की इंफॉर्मेशन आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं तो काइंडली कमेंट सेक्शन के जरिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारी ऐसी रहनमई करते रहिए और हमारी हौसला अफजाई करते रहिए तो लिहाजा अब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का क्या रखिए असल फी